ਮੇਰੇ ਵੱਲੋਂ ਸਾਰੇ ਭੈਣ ਭਾਈਆਂ ਨੂੰ ਸਲਾਮ ਹੋਵੇ, ਜਾਤਕਾਂ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਤੇ ਮਾਈਆਂ ਨੂੰ ਸਲਾਮ ਹੋਵੇ। ਅੱਜ ਦੀ ਗੱਲ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਸਰ ਜਮੀਲ ਹਾਜ਼ਰ ਖਿਦਮਤ ਹੈ, ਔਰ ਅੱਜ ਦੀ ਗੱਲ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਅਸੀਂ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਸਿੱਖਿਆ ਦੇ ਮੁਤਲਕ, ਤਾਲੀਮ ਦੇ ਮੁਤਲਕ, ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਦੇ ਮੁਤਲਕ, ਔਰ ਉਹ ਤਮਾਮ ਚੀਜ਼ਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਬਾਲਾਂ ਨੂੰ, ਔਰ ਬਾਲਾਂ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਦੋਂ ਸਾਡੇ ਯੁਵਾ ਜਿਹੜੇ ਵੱਡੇ ਜਵਾਨ ਯੂਥ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਿਖਾਉਣਾ ਮੰਗਦੇ ਹਾਂ, ਔਰ ਉਹਦੇ ਬਾਅਦ ਉਸ ਤਾਲੀਮ ਦੇ ਇਵਜ਼ ਅਸੀਂ ਜੋ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਕੋਲੋਂ ਜੋ ਫਲ ਮੰਗਦੇ ਹਾਂ, ਔਰ ਨਾਲ ਹੀ ਨਾਲ ਸਿਰਫ ਆਪਣੇ ਬਾਲਾਂ ਕੋਲੋਂ ਨਹੀਂ, ਔਰ ਬਲਕਿ ਮੁਆਸ਼ਰੇ ਕੋਲੋਂ, ਔਰ ਨਾਲ ਹੀ ਨਾਲ ਆਪਣੀ ਸਰਕਾਰ ਕੋਲੋਂ, ਔਰ ਸਰਕਾਰੀ ਅਦਾਰਿਆਂ ਕੋਲੋਂ, ਔਰ ਆਪਣੇ ਮੁਆਸ਼ਰੇ ਕੋਲੋਂ ਵੀ। ਉਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਜਦੋਂ ਸਾਨੂੰ ਪੂਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਹੀਂ ਲੱਭਦੀਆਂ ਹਨ, ਤਾਂ ਫਿਰ ਕਿਸ ਕਿਸਮ ਦੇ ਹਾਲਾਤ ਪੈਦਾ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਜਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਬਾਲਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜੀ ਤੁਸੀਂ ਸਿੱਖਿਆ ਦਿਵਾਉਣਾ ਚਾਹ ਰਹੇ ਹੋ ਜਾਂ ਜਿਹੜੀ ਤਾਲੀਮ ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹਾਸਲ ਕਰਾ ਰਹੇ ਹੋ, ਆਇਆ ਉਹਦਾ ਕੋਈ ਫਾਇਦਾ ਵੀ ਹੈ? ਔਰ ਅਗਰ ਉਹਦਾ ਫਾਇਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਉਹ ਫਾਇਦਾ ਤੁਹਾਡੇ ਤੱਕ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਪਹੁੰਚ ਪਾ ਰਿਹਾ? ਜਾਂ ਉਹ ਵਾਲੀ ਸਿੱਖਿਆ ਔਰ ਉਹ ਤਾਲੀਮ ਔਰ ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਦਿਲਵਾਉਣਾ ਚਾਹ ਰਹੇ ਹੋ ਉਹਦੇ ਤੱਕ ਤੁਸੀਂ ਪਹੁੰਚ ਨਹੀਂ ਪਾ ਰਹੇ, ਜਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਬਾਲ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ ਬੱਚੇ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਪਹੁੰਚ ਨਹੀਂ ਪਾ ਰਹੇ, ਉਹਦੀ ਕੀ ਵਜੂਹਾਤ ਨੇ? ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਨਾਲ ਸਟੂਡੀਓ 'ਚ ਦਾਵਤ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਮੁਹਤਰਮਾ ਜ਼ੀਬਾ ਹਾਸ਼ਮੀ ਸਾਹਿਬਾ ਨੂੰ। ਤੁਸੀਂ ਇਤਦਾ ਫੋਰ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਦੀ ਐਗਜ਼ੀਕਟਿਵ ਡਾਇਰੈਕਟਰ ਹੋ, ਔਰ ਨਾਲ ਹੀ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਰਿਸਰਚ ਔਰ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਦੇ ਉੱਤੇ ਤੁਹਾਡਾ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਕੰਮ ਹੈ, ਔਰ ਤੁਸੀਂ ਥਾਂ ਥਾਂ ਜਾ ਕੇ ਅਤੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਦੱਸਦੇ ਵੀ ਹੋ, ਔਰ ਤੁਸੀਂ ਕਿਉਂ ਜੋ ਰਿਸਰਚ ਬੇਸਡ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਇਸ ਬਾਰੋਂ ਅਸੀਂ ਚਾਹਵਾਂਗੇ ਕਿ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਰਿਸਰਚ ਹੈ ਜਾਂ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੰਮ ਹੈ ਜਾਂ ਜਿਹੜਾ ਜੋ ਜੋ ਕੁਛ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਿੱਖਿਆ ਸਿਖਾਇਆ ਹੈ ਉਹ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਸਾਰਿਆਂ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਵੰਡਣ, ਤਾਂ ਜੋ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਪਤਾ ਲੱਗੇ, ਤਾਂ ਜੋ ਸਾਡੇ ਬਾਲਾਂ ਲਈ ਔਰ ਸਾਡੀ ਆਉਣ ਵਾਲੀ ਪੀੜ੍ਹੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਰਾਹ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਮਜ਼ੀਦ ਸਿੱਧੇ ਹੋ ਸਕਣ। ਆਓ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰ। ਮੈਮ ਜੀ ਬਾਸ਼ਮੀ ਸੀ, ਅੱਜ ਤੇ ਦੀ ਗੱਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖੁਸ਼ਾਮਦੀ ਦੱਸਦੇ ਹਾਂ ਜੀ, ਆਇਆਂ ਨੂੰ ਆਉਂਦੇ ਹਾਂ, ਸਵਾਗਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਤੁਹਾਡਾ, ਔਰ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਬੜੇ ਧੰਨਵਾਦੀ ਹਾਂ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਜਿਹੜਾ ਚੇਚਾ ਵੇਲਾ ਹੈ ਉਹ ਕੱਢ ਕੇ ਇੱਥੇ ਆਏ ਹੋ। ਜੀ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਆਪਨੇ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਮਦੂ ਕੀਆ। ਸੋ ਮੇਰਾ ਪਹਿਲਾ ਸਵਾਲ ਇਹ ਹੈ ਮਿਸ ਜੀ ਬਾਸ਼ਮੀ, ਬਈ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸਿਆ ਜੇ ਵੀ ਸਿੱਖਿਆ ਦੇ ਤਾਲੀਮ ਦੇ ਹਸੂਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀਆਂ ਰੁਕਾਵਟਾਂ ਕੀ ਨੇ ਪਹਿਲਾਂ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਵਿੱਚ? ਮੈਂ ਇਸਕੋ ਦੋ ਹਿੱਸੋਂ ਮੈਂ ਇਸਕੋ ਤਕਸੀਮ ਕਰਨਾ ਚਾਹੂੰਗੀ, ਦੋ ਕੈਟੇਗਰੀਜ਼ ਹੈ ਹਸੂਲੇ ਤਾਲੀਮ ਕੇ ਦੁਸ਼ਵਾਰੀ ਮੈਂ। ਇੱਕ ਹੈ ਆਪਕੇ ਡਿਮਾਂਡ ਸਾਈਡ ਕੇ ਮਸਾਇਲ ਕਿਆ ਹੈ, ਕਿ ਯਾਨੀ ਕਿ ਲੋਗੋਂ ਕੀ ਤਰਫ ਸੇ ਕਿਆ ਮੁਸ਼ਕਿਲਾਂ ਆਤੀ ਹੈ, ਕਿਸ ਕਿਸਮ ਕੀ ਉਨਕੋ ਦੁਸ਼ਵਾਰੀ ਕਾ ਸਾਹਮਣਾ ਕਰਨਾ ਪੜਤਾ ਹੈ, ਕਿਸ ਕਿਸਮ ਕੀ ਰੁਕਾਵਟਾਂ ਆਤੀ ਹੈ। ਦੂਸਰੀ ਸਾਈਡ ਜੋ ਹੈ ਵੋ ਹੈ ਸਰਵਿਸ ਸਾਈਡ ਪਰ, ਯਾਨੀ ਕਿ ਜੋ ਤਾਲੀਮ ਕੋ ਜੋ ਆਪ ਡਿਲੀਵਰ ਕਰਨੇ ਕਾ ਜੋ ਤਰੀਕੇਕਾਰ ਹੈ ਉਸਮੇ ਕਿਸ ਕਿਸਮ ਕੀ ਮੁਸ਼ਕਿਲਾਂ ਆਤੀ ਹੈ, ਯਾਨੀ ਕਿ ਸਰਵਿਸ ਡਿਲੀਵਰੀ ਕੈਸੀ ਹੈ, ਟੀਚਰ ਕੀ ਅਵੇਲੇਬਿਲਿਟੀ ਹੈ ਯਾ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਉਸਮੇ ਕਿਆ ਜੋ ਜੋ ਟੀਚਰਸ ਹੈ ਖੁਦ ਜੋ ਸਾਤਸਾ ਹੈ ਉਨਕੇ ਪਾਸ ਕਿਆ ਵੋ ਡਿਗਰੀ ਹੈ ਯਾ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਕਿਆ ਵੋ ਕੁਆਲੀਫਾਈਡ ਹੈ ਯਾ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਫਿਰ ਇਸਕੇ ਸਾਥ ਸਾਥ ਜੋ ਪੀਛੇ ਜੋ ਬਿਊਰੋਕਰੇਸੀ ਹੈ ਉਨਕੀ ਤਰਫ ਸੇ ਕਿਸ ਕਿਸਮ ਕੇ ਮੁਸ਼ਕਿਲਾਂ ਦਰਪੇਸ਼ ਹੈ, ਤੋ ਵੋ ਦੋ ਚੀਜ਼ੋਂ ਮੈਂ ਇਸਕੋ ਹਮ ਡਿਵਾਈਡ ਕਰ ਸਕਤੇ ਹੈ, ਮੁਸ਼ਕਿਲਾਂ ਕੋ ਜਬ ਹਮ ਡਿਫਾਈਨ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋਤੇ। ਅਭੀ ਜੋ ਰੀਸੈਂਟਲੀ ਜੋ ਇੱਕ ਜੋ ਮੈਂ ਬਾਤ ਕਹੂੰਗੀ ਕਿ ਇਨ ਦੋਨੋਂ ਕੋ ਆਪਸ ਮੇਂ ਕੰਬੀਨੇਸ਼ਨ ਮੈਂ ਹਮੇਂ ਦੇਖਣਾ ਹੋਤਾ ਹੈ ਕਿ ਡਿਮਾਂਡ ਸਾਈਡ ਯਾਨੀ ਲੋਗੋਂ ਕੀ ਤਰਫ ਕਿਆ ਮੁਸ਼ਕਿਲਾਂ ਹੈ ਔਰ ਸਰਵਿਸ ਸਾਈਡ ਪਰ ਯਾਨੀ ਕਿ ਜੋ ਇਸਕੋ ਮੁਹੱਈਆ ਕਰਤੇ ਹੈ ਉਨਕੀ ਤਰਫ ਸੇ ਕਿਆ ਮੁਸ਼ਕਿਲਾਂ ਹੈ। ਇਨ ਦੋਨੋਂ ਕੋ ਆਪਨੇ ਅਲਗ ਅਲਗ ਪੈਮਾਨੇ ਮੈਂ ਵੀ ਦੇਖਣਾ ਹੋਤਾ ਹੈ ਔਰ ਆਪਨੇ ਇਨ ਦੋਨੋਂ ਕੋ ਜੋੜ ਕਰ ਵੀ ਦੇਖਣਾ ਹੋਤਾ ਹੈ ਵੋ ਕਿਆ ਮੁਸ਼ਕਿਲਾਂ ਹੈ ਜਿਨਕੀ ਵਜ੍ਹਾ ਸੇ ਓਵਰਆਲ ਹਮਾਰਾ ਜੋ ਸ਼ੋਬਾ ਤਾਲੀਮ ਹੈ ਯਹਾਂ ਪਰ ਹਮਾਰੀ ਇਤਨੀ ਪੂਰ ਪਰਫਾਰਮੈਂਸ ਕੀ ਹੈ। ਅਬ ਸ਼ੋਬਾ ਤਾਲੀਮ ਕੀ ਵੀ ਅਗਰ ਹਮ ਬਾਤ ਕਰਤੇ ਹੈ ਤੋ ਉਸਮੇਂ ਵੀ ਆਪ ਦੋ ਤਿੰਨ ਕੈਟੇਗਰੀਜ਼ ਦੇਖਤੇ ਹੈ, ਇੱਕ ਤੋ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਸੈਕਟਰ ਹੈ, ਦੂਸਰਾ ਹੈ ਪਬਲਿਕ ਸੈਕਟਰ ਹੈ, ਤੀਸਰਾ ਮਦਾਰਸ ਹੋ ਕੇ, ਚੌਥਾ ਆਪਕੇ ਵੈਲਫੇਅਰ ਸਕੂਲਸ ਹੋ ਕੇ ਜੋ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਬੇਸਡ ਸਕੂਲਸ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਸਾਰੀ ਇਕਸਾਮ ਹੈ ਇਸਕੀ। ਲੇਕਿਨ ਅਭੀ ਜੋ ਮੈਂ ਆਜ ਬਾਤ ਆਪਕੋ ਜੋ ਆਪਕੀ ਅਟੈਂਸ਼ਨ ਜੋ ਚਾਹਤੀ ਹੂੰ ਵੋ ਮੈਂ ਕਰਨਾ ਚਾਹਤੀ ਹੂੰ ਕਿ ਸ਼ੋਬਾ ਤਾਲੀਮ ਮੈਂ ਜੋ ਸਰਵਿਸ ਸਾਈਡ ਪਰ ਜੋ ਮੁਸ਼ਕਿਲਾਂ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਟੀਚਰ ਅਵੇਲੇਬਿਲਿਟੀ ਕਾ ਕਿਆ ਇਸ਼ੂ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਮੈਂ ਇੱਕ ਕ੍ਰਾਈਸਿਸ ਹੈ ਜਿਸਕੇ ਉੱਪਰ ਹਮੇ ਆਜ ਬਾਤ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਏ। ਬਿਲਕੁਲ ਤੁਸੀਂ ਸਹੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਔਰ ਸਾਡਾ ਮੇਰਾ ਅਗਲਾ ਸਵਾਲ ਵੀ ਇਹੀ ਹੈ ਬਈ ਕਿੰਨੇ ਸਾਰੇ ਥਾਂ ਤੋਂ ਸਾਨੂੰ ਪੂਰੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਖਾਸ ਤੌਰ ਤੇ ਪੂਰੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਚੋਂ ਹੀ, ਲੇਕਿਨ ਅਸੀਂ ਕਿਉਂਕਿ ਇੱਥੇ ਬੈਠੇ ਹਾਂ ਤੇ ਪੰਜਾਬ ਕਿਉਂਕਿ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਸੂਬਾ ਹੈ ਆਬਾਦੀ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ, ਤੇ ਇੱਥੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਜਗ੍ਹਾ ਤੋਂ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਸ਼ਿਕਾਇਤਾਂ ਮਿਲਦੀਆਂ ਨੇ ਕਿ ਜੋ ਸਕੂਲ ਵੀ ਹੈ ਬਾਲ ਵੀ ਹਨ ਤੇ ਪੜ੍ਹਾਉਣ ਵਾਲਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਉੱਥੇ ਪੜਦਾ ਜਾਂ ਉੱਥੇ ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਜਦੋਂ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਬੈਂਕ ਮਤਲਬ ਲੋਕ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਜੀ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਪੈਸੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਇਹ ਕੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੈ, ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਉੱਥੇ ਟੀਚਰ ਪਹੁੰਚਦੇ ਪਏ? ਅੱਛਾ ਮੈਂ ਅਭੀ ਆਪਕੋ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਬਤਾਉਂ ਕਿ ਅਭੀ ਮੇਰੇ ਪਾਸ ਇੱਕ ਡੇਟਾ ਆਇਆ ਥਾ ਔਰ ਉਸਕੋ ਮੈਨੇ ਐਨਾਲਾਈਜ਼ ਕੀਆ ਔਰ ਵੋ ਡੇਟਾ ਕਿਆ ਥਾ ਕਿ ਰਾਈਟ ਟੂ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਕੇ ਤਹਿਤ ਜੋ ਕਿ ਹਮਾਰੇ ਬੁਨਿਆਦੀ ਹੱਕ ਹੈ ਕਿ ਹਮ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਲੈ ਸਕੇ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਕਿ ਇਨਕੋ ਟ੍ਰਾਂਸਪੇਰੈਂਟ ਆਪਣੀ ਚੀਜ਼ੋਂ ਕੋ ਰੱਖਣਾ ਚਾਹੀਏ,
उसके तहत जो डेटा आया है उसमें ये देखने में आया है कि पंजाब सूबे पंजाब में जो सैंक्शनड सीट्स हैं उसके बरक्स 19% सीटें जो हैं खाली पड़ी हैं। ये मैं सिर्फ पंजाब की बात कर रही हूँ। अगर आप पंजाब से आकर आप डिस्ट्रिक्ट्स की तरफ अगर आप आते हैं, ऐसी कह सकते हैं अगर 100 टीचर चाहिए देने तो उसकी थाने 80 काम कर दे पे ने। हाँ। तो वी है ही नहीं, वी है ही नहीं। ये तो ओवरऑल तो खाली पड़ी है, ये तो कहना बड़ा मुश्किल है। लेकिन अगर इस वक्त की जो हालात हैं वो तो ये है कि अभी है। मज़ीद मैंने थोड़ा सा डेटा जो देखा है और इनकी अपनी जो वेबसाइट है स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट की जो वेबसाइट है उसमें ये मैंने ज़्यादातर देखा है कि 2018 से लेकर 2020 तक जो आपकी प्राइमरी यानी कच्ची जमातें और जो एलिमेंट्री यानी कि छठी सातवीं आठवीं जमात तक इनमें तो तकरीबन मिडिल स्कूल जड़ा है। हाँ, प्राइमरी और मिडिल में आपके पिछले 2-2.5 सालों से कोई और नई भर्तियां नहीं हुई। अच्छा, बेड़े ही गर्क ने यानी बुनियादी जड़ी तालीम है जड़ी बुनियादी सिख्या है जड़ी मुडली सिख्या है ओदे उनु ही इग्नोर कर देता गया जी। ये पंजाब दी गल है, ये पंजाब की। अच्छा, यही बात नहीं है, ये तो मैं ओवरऑल बात कर रही हूं। लेकिन जब आप इनके जब जाते हैं डिस्ट्रिक्ट्स की तरफ जब जाते हैं ठीक है उसमें तो और ज्यादा आपको खामियां नजर आती हैं, उसमें डिस्पेरिटीज मजीद आपको नजर आती हैं। अब जैसे कि मैं आपको एक एग्जांपल देती हूँ कि अटक में जी। ठीक है, अटक के सेकेंडरी और हायर सेकेंडरी स्कूलों में आपका एक शॉर्टफॉल जो है टीचर्स का 81% आपके पास है सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट्स और 84% सीनियर सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट्स, ये आपके पास कमी है शॉर्टफॉल। हाँ जी, तो 84% यानी समझो कि था सिरे तो है ही कोई नहीं। हाँ जी, तो डेटा से अगर देखा जाए और ये इनके अपने जो डेटा जो पड़ा हुआ है इनके स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट की वेबसाइट पर जो पड़ा हुआ है मैं उसने से ही मैं देख रही थी कि कितना ज़्यादा हमारा। दूसरे एक और बात मैं आपको अब फैसलाबाद की बताती हूँ। फैसलाबाद में हमारा सबसे ज़्यादा बच्चा जाता है हमारे स्कूल में इस वक्त इनरोल्ड, उसके हालात गवर्नमेंट स्कूल्स इसके भी हालात को इतने अच्छे नहीं है। ठीक है, यहाँ पर भी सेकेंडरी और हायर सेकेंडरी के जो सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट्स हैं उनकी भी बेतहाशा कमी है। ठीक, और मेरे ख्याल में कि ये हमारे लिए एक बहुत बड़ा एक लम्हा फिक्रिया है कि हम ये किस तरह से इनकी कमी को पूरा कर सकते हैं। कि आप तो एक जगह बात करते हैं कि जी स्कूलों में आपने बच्चों को पढ़ाना है, आके आला तालीम देनी है, आगे जाके आप उनको किस तरह वो करेंगे। लेकिन यहाँ पर तो अगर क्लास में अगर टीचर ही ना होगा तो आप किस तरह से उनकी कमी को पूरा करेंगे? तो उसने तो स्कूल से निकलना ही है, वो तो फिर और ऑप्शंस की तरफ जाएगा। ठीक है ना, या तो अगर आपने घर भी दिया है आप पहले ही इतना छोटा सा हिस्सा आप तालीम के लिए दे रहे हैं ठीक है उसमें से आप ये कह रहे हैं। मैडम डिस्कशन करो कि पंजाब गवर्नमेंट कितना को बजट रख रही है परसेंटेज के हिसाब से। परसेंटेज के हिसाब से मैं आपको ये बताती हूँ कि इनका एक शुरू से एक ही ये बयानिया आता है कि जो भी हमारे यहाँ जो आता है तालीम के बजट के, तालीम का बजट जो है हर प्रोविंस में अगर आप देखा जाए तो 18th अमेंडमेंट के बाद जितनी भी जो आती हैं तो सबसे ज़्यादा जो अखराजात होते हैं वो तालीमी शोबे के ऊपर होते हैं। लेकिन अब तालीमी शोबे के ऊपर अखराजात जब होते हैं वो भी दो हिस्सों में बढ़ जाते हैं, एक होता है डिवेलपमेंट जी जी और एक होता है उसकी मेंटेनेंस पर यानी सर्विसेज वगैरह। वो कहते हैं कि जो तालीम का जो बजट जो आता है हमारे पास उसमें से 80-90% जो है हमारी सैलरियों में चला जाता है। ठीक है, अच्छा, यानी अगर सैलरियों में चला जाता है चले ठीक है हम ये नहीं, मैडम सॉरी टू कट यू हियर, लेकिन गल है कि तुसी कह रहे हो कि ये अदारा कहता है भी ये सैलरियां टूट जाता है तो सैलरियां के बगैर सेक्रेटेरिएट के बाहर आज 2 महीने हो गए ने टीचर्स और प्रोफेसर जिहड़े ने ओ बेचारे उत्थे भुखे बैठे ने कई बीमार हो के हो सकता है। मैं आपको बताती हूं, मैं वही आपसे मैं यही अर्ज करना चाह रही हूं कि देखें सबसे पहली बात तो ये कि जहां पर अगर आपकी 19% वेकेंट सीटें पड़ी हुई हैं ठीक है तो वो पैसा कहाँ जा रहा है? और दूसरा ये जो टीचर्स और प्रोफेसर जो बैठे हुए हैं सेक्रेटेरिएट के सामने उनके साथ भी एक और एक ज्यादती हुई है, वो ये हुई है जो कि अब वैसे कोर्ट ने उसका सेटल तो कर दिया, उनका पे प्रोटेक्शन का मसला था।
प्रोटेक्शन का मतलब ये है कि आप जब तक वो नहीं होते, जब आप रेगुलर जब टीचर जब होते हैं, पहले तो एडहॉक बेसिस पर आप इनको हायर करते हैं, ठीक है, उसमें आपको अलाउंसेस वगैरह वो जो कुछ हो मार्केट रेट्स के मुताबिक आपको मिल रहे होते हैं. अब होता है कि जिस दिन से आप जब रेगुलर हो गए हैं तो उस दिन से जो आपके जो पिछले जितनी जो मुराद हैं वो आपकी रिड्यूस हो जाती हैं, ठीक है. तो यानी जो पिछले जो अलाउंसेस वगैरह जो आपको मिल रहे थे वो आपकी रिड्यूस हो गई. अब आपको गवर्नमेंट के मुताबिक हो गया, गवर्नमेंट से मतलब यू हैव टू स्टार्ट फ्रॉम फेज फ्रॉम द न्यू फेज अगेन, फिर आपकी प्रमोशंस वगैरह का वो हो जाता है. तो उसमें तो जो पहले जो कमा रहे थे उससे तो उनकी सैलरीज रिड्यूस हो गई. अब इसके हवाले से कोर्ट ने इनकी फेवर में इन्होंने एक वर्डिक्ट दिया था कि इनकी पे प्रोटेक्शन होनी चाहिए, इनकी प्रमोशंस भी प्रोटेक्शन होनी चाहिए इस चीज़ की. वो इस चीज़ के लिए एहतजाज कर रहे थे कि कोर्ट के ऑर्डर के बावजूद स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट ने और जो ये जो मुतलका इदारे हैं इन्होंने इसको नोटिफाई क्यों नहीं किया सेक्रेटेरिएट में अभी तक. वो इस वजह से काफ़ी अर्से से बैठे हुए हैं जो मेरी इतलात हैं अभी तक, ठीक. उनका भी एक अपना इशू जायज़ है अपनी हद तक. यहाँ पर जो हम जो बात कर रहे हैं कि ये जो खला जो पैदा हो गया है और आपने कोई नई भर्तियाँ भी नहीं की अभी, तो कल बल्कि स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट ने कल अखबारों में आया है कि उन्होंने मजीद टीचर्स को निकाल दिया है. कितने टीचर्स निकाले हैं? कोई 2500 के करीब, 2500 लोग. नाज़रीन तुसी देखो 2500 बंदा इन्होंने कट दिता और वो भी उस्ताद ने कट दिते ने. अच्छा मतलब ये कि सिखाने वाला कट दिता है ते बाद दे ची कह रहे हैं कि साढ़े मुल्क जनाब अगे क्यों नहीं वध रहे, अगे खे वधना जो तुसी पढ़ाने वाला नूं कढ दिता है सिखाने वाला नूं कढ दिता है. अच्छा मजे की गल है कि किसी होर पास कढ के पैसे एजुकेशन च पाओ, लेकिन जिहड़ी भी सरकार आउंदी है वो एजुकेशन के पैसे कढ के किसी होर शै च पा दिंदी. बड़ी वड्डी ये भी एक रुकावट है. ये बहुत बड़ी रुकावट है क्योंकि जब तक आप अच्छा चले मैं ये भी बात कर लेते हैं कि चले उनका कहना ये है कि टीचर्स की वो क्वालिफिकेशन नहीं है जो उनकी होनी चाहिए थे. पिछले साल पेंडेमिक का था, बहुत सारे लोग नहीं इम्तिहानात में अपीयर हो सके. इन्होंने उनसे रिक्वेस्ट की कि आप थोड़ी सी और हमें वो टाइम देते हैं. अच्छा अब एक और चीज़ मैं चाहिए बताएँ कि जब एक पे स्केल 14 ग्रेड पर जब बंदा भर्ती होता है प्राइमरी से, ये जब ग्रेड 14 होता है फिर बाद में वहाँ गया बेस स्केल बढ़ता है, तो आपके अगर 12 या 16 हज़ार रुपये पर आपकी बेसिक पे है, ठीक है, आपने पिछली जो अलाउंसेस हैं वो भी आपने 2008 से आपने उसको रिवाइज नहीं किया, जिसमें जो आपके रेंट अलाउंस हो गया, हाउसिंग अलाउंस हो गया, ट्रेवल अलाउंस हो गया. आजकल का जो महंगाई का जो दौर है उसमें आप एक टीचर को किस तरह सर्वाइव होते हुए देखते हैं, ठीक है ना. एक टीचर सफेद पोश है वो या तो उसके पास एक ऑप्शन ये बचती है कि चले वो किसी ऐसी जगह पर जाए जहाँ पर उसको कम से कम सैलरी की इतनी फिक्र ना हो कि मैंने घर जाना है तो मैंने अपने बच्चों को मैंने पढ़ाना है, मैंने अपने बच्चों को खिलाना है, तो वो कम से कम भूख से ना मरे, ठीक. हमारे यहाँ ये कि एक अलमिया ये कि आपने अपने टीचर्स को सातिज़ाओं को आपने दूसरी ड्यूटियों पर लगा दिया है. स्कूल में क्यों नहीं आते हमारे टीचर्स वगैरह, क्यों नहीं आपको, क्योंकि कभी आपने उनको किसी पॉलिटिकल ड्राइव पर लगा दिया है, किसी कैंपेनिंग पर लगा दिया, इलेक्शन की ड्यूटियाँ लगा दी हैं आपने उन पर, या इस तरह की बहुत सारी चीज़ें आ गई हैं जिसकी वजह से भी स्कूलों में तालीम उस तरह से PSL दे चक्कर च इन्होंने 3 दिन 4 दिन बल्कि हफ्ता पूरा इतने कॉलेज 2 बंद रखे ने, एक गवर्नमेंट कॉलेज सी ओ मुंडियां दा ओ बंद रखे ते कच्ची कॉलेज बंद रखे है. हुण आस्ट्रेलिया वाला सप्पा पै गया, तो यानी जिहड़ी भेड़ मरेगी फत्तू दे खाते, जिहड़ी भेड़ मरेगी फत्तू दे खाते, यानी जो भी नुकसान होएगा तालीमी इदारे फटाफट बंद कर दे. अब आप ये देखिए मैं जब आप ये बताएं कि इस चीज में आखिर में किसका लॉस हो रहा है, एजुकेशन दा, बच्चों दा, बच्चों का लॉस हो रहा है ना. बच्चे तो स्कूल में नहीं रह रहे, हाँ जी ठीक है. आउट ऑफ स्कूल रेशियो भी आपका काफी ज्यादा हाई है, कोई 25 मिलियन बच्चा इस वक्त स्कूल से बाहर है. पिछले साल जो पेंडेमिक की वजह से जो स्कूल्स भी जो बंद हुए हैं उसकी वजह से अभी. अब आप मुझे ये बताएं कि आपके पास इस्तेमाल भी नहीं है, बच्चे भी स्कूलों से भाग रहे हैं. सलीम मुराद राज ने एक स्कीम का अनाउंस किया, इंसाफ आफ्टरनून स्कूल का. ये बहुत अच्छी स्कीम है, इसके पीछे बहुत अच्छी सोच है, लेकिन ये कोई नई सोच नहीं है. ये तो वही वो रोशनी स्कूल वाले, रोशनी स्कूल वाले भी क्योंकि इस तरह के एक्सपेरिमेंट्स पहले भी कर चुके हैं. इन्होंने ये क्लेम किया है कि क्योंकि हमारे यहाँ जो बच्चियाँ हैं उनमें कल्चरल बैरियर्स की वजह से, यानी कि माशरती दुश्वारी की वजह से वो आगे नहीं पढ़ पाती, प्राइमरी के बाद वो फिर घर बैठ जाते हैं,
उनका कहना ये था, तो उस वजह से उसी स्कूल को हमने जो है आफ्टरनून स्कूल में हमने किया और उन्हीं आफ्टरनून स्कूल को अब हम इवनिंग स्कूल में करेंगे। अब आप मुझे ये बताएं, ये सोच तो बहुत अच्छी है, इससे बचत भी इनके कह रहे हैं कि बहुत ज़्यादा हुई है, लेकिन आपके पास इसातज़ा कहाँ है? असी जरा है असी मतलब यानी प्लेटा वधातियां ने, खाण वाले बंदे वधा दते ने, हुण एक टाइम दी बजाय तीन टाइम रोटी मिलिया करेगी, मतलब प्लेटा रखियां जाण करन गया तो रोटी विच है ही नहीं, रोटी विच है ही नहीं, पकाउण वाला है ही नहीं, वो पकाउण वाली माई है ही नहीं, ते तंदूरियां वड्डियां लातियां ताडी खैर हो जाए। अच्छा, अब मैं जो बात कर रही थी कि टीचर शॉर्टफॉल के, यानी कि जो वेकेंट सीट्स हैं वो किस तरह से, जो मैंने जो इसका जो एक एनालिसिस किया है, कोई चार डिस्ट्रिक्ट्स हैं जिनका 25% से ज़्यादा टीचर्स की सीटें खाली हैं, और 17 डिस्ट्रिक्ट्स ऐसे हैं जिनके 20% से ज़्यादा सीटें खाली हैं, और उसके बरक्स 13 डिस्ट्रिक्ट्स ऐसे हैं, मैं 36 डिस्ट्रिक्ट्स में से बता रही हूँ, पंजाब की गल हो रही है, 13 डिस्ट्रिक्ट्स जो हैं जो कि 15% से ज़्यादा उनकी सीटें खाली हैं, और सिर्फ 2 डिस्ट्रिक्ट्स हैं जिनके 15% से कम, यानी कि वो भी जो है ना 12% से ऊपर और 15 से कम 13% पर इनकी सीटें खाली हैं। तो अब आप ये देखें कि कोई भी ऐसा डिस्ट्रिक्ट नहीं है जहाँ पर कोई फुल्ली ऑप्टिमली एम्प्लॉयड टीचर हो आपका, ठीक है, तो ये हाल है टीचर अवेलेबिलिटी का। तो इन हालात में बजाय इसके कि आप टीचर की कैपेसिटी करें, बढ़ाएं, उनकी हौसला अफजाई करें, उनको इनक्रेज करें और मज़ीद जॉब क्रिएट करें उनके लिए कि वो आ सकें उन सीटों पर, ये सीटें खाली क्यों हैं, मुझे तो इस चीज़ की समझ नहीं आ रही, ये किस तरह से इसका खला पूरा करेंगे? अगले साल कोई 5,000 से 6,000 टीचर्स ने वैसे ही रिटायर हो जाना है, अब उनकी जगह कौन पूर करेगा? फिर आज जो इन्होंने जो 2,500 जो टीचर्स इन्होंने निकाले उनकी जगह कौन पूर करेगा? लोगों को आप किस तरह माइल करेंगे कि आप टीचिंग प्रोफेशन की तरफ जाएं जबकि आपकी तनख्वाहें इतनी थोड़ी हैं? तो ये मेरा बहुत बड़ा सवाल है स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट से पंजाब के। अच्छा, इसी में से जो है अब मैं एक और चीज़ की तरफ मैं आपको लेकर जाती हूँ, क्योंकि हमने जब बात की ना कि इज़ला में किस तरह की दुश्वारियाँ, अब हम इज़ला की तरफ आ जाते हैं। जो इन्होंने जो इनका जो CEO होते हैं एजुकेशन का, जो ये अपने लेटर हेड पर राइट टू इंफॉर्मेशन के तहत वो अपनी इंफॉर्मेशन देते हैं जो भी उनसे रिक्वायर्ड होती है, अब इन्होंने जो हमें जो इंफॉर्मेशन जो प्रोवाइड की जिस इदारे ने ये जो मांगा उसके मुताबिक तो और ज़्यादा मसाइल आपको सामने नज़र आते हैं। यहाँ पर सिर्फ एक डिस्ट्रिक्ट में 39% यानी 40% के करीब करीब सीटें खाली हैं टीचर्स। ये कौन सा डिस्ट्रिक्ट है? जेहलम। देखें, ये डिस्ट्रिक्ट बाय डिस्ट्रिक्ट आप जरा थोड़ा सा बता दें कितने कितने का क्या क्या हाल है। डिस्ट्रिक्ट बाय डिस्ट्रिक्ट मैंने सब कर नहीं, लेकिन मैं अगर नहीं, जो जो मतलब फैसलाबाद मेजर डिजास्टर्स जो है वो बता दें। जी, ये मैं आपको बताती हूँ कि जो सबसे ज्यादा जो मेजर डिजास्टर है वो जेहलम का मुझे एक नजर आ रहा है, दूसरा फैसलाबाद। जी, फैसलाबाद के मैं आपको इसलिए मैं आपको बात बता रही हूँ क्योंकि यहाँ पर सबसे ज्यादा तादाद है बच्चों की स्कूलों में, पब्लिक स्कूलों में, और इसी हवाले से अगर देखा जाए तो 40% ऐसी पोस्टें जो कि प्रिंसिपल की थी जो कि खाली हैं, ठीक, 60% हेडमास्टर्स की जो सीटें थी वो खाली हैं। जो मैंने आपको जो बात की थी कि जो सेकेंडरी और हायर सेकेंडरी में सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट की, इनकी जो है कोई 50% से ज़्यादा सीटें खाली हैं जेलम और फैसलाबाद में। ये मैं आपको सिर्फ अभी फैसलाबाद की बात ओवरऑल मैं फैसलाबाद की बात कर सिर्फ फैसलाबाद सिर्फ फैसलाबाद मैं आपको ये कह रही हूँ कि अगर हम जिला बाय जिला अगर हम जाते हैं तो उसमें विद इन जिला में क्या हालात हैं टीचर्स की सीटों की स्कूलों की, वो तो और ज्यादा गमगीर तस्वीर नजर आती है उसकी। मैडम जिबा, नेशनल न्यूज़ का कैमरा तुहाडे सामने है, तुसी टीचर्स नु इंतजामिया नु या पढ़ने वाले बाला नू या उन्हें पेरेंट्स नू या पूरी दुनिया जितने भी तुम लोग देख रहे हैं उन्होंने कोई पैगाम देना चाहते हो प्लीज़? देखिए, मैं मेरे लिए तो तालीम मेरी नज़र में इससे ज़्यादा और कोई मुकद्दस चीज़ हो नहीं सकती। इल्म हासिल करना तो ये एक हमारा मजहबी फरीज़ा भी है, माशरती फरीज़ा भी है,
अब इल्म को आप किस तरह से हासिल कर सकते हैं और आप इसके लिए किस तरह से मेयार पैदा करते हैं और आप इसको किस तरह से मुहैया करते हैं? मेरे ख्याल में ये सिर्फ चंद एक लोगों की फ़िक्र की बात नहीं है, ये पूरे कौम की फ़िक्र की बात है। हमें सोचना होगा, हम और चीज़ों में इतना ज़्यादा उलझ गए कि जो बहुत बुनियादी जो हम मकसद है हमारी अपनी डिवेलपमेंट का या प्रोग्रेस का, तो हम तो वो चीज़ से भूल ही गए हैं। तो इल्म का जो ताल्लुक है वो ना सिर्फ आपके माशरे के साथ है, ना सिर्फ आपके इकोनॉमी के साथ है, उसका ताल्लुक आपकी रूह के साथ है। तो मैं बस यही गुजारिश करूँगी लोगों से कि आप इस चीज़ को, इस मौके को रायगा ना जाने दें, इसको ज़ाया ना होने दें। इल्म का हसूल बहुत मुकद्दस है और इसके लिए हमें सबको कोशिश करनी चाहिए कि हमारा बच्चा बच्चा जो है वो कम से कम इतना काबिल हो जाए कि वो सोच सके, समझ सके और अपनी जो है सोच के साथ आगे बढ़ सके। नाज़रीन, असी मैडम ज़ीबा हाशमी को जो बुनियादी चीज़ें सन, बुनियादी रुकावटा सन, उन्होंने गलबात की है। अगर तो दिमाग से कोई सवाल हो, कोई कॉमेंट हो या कोई गल हो, तुसी साडे नाल शेयर कर सकते हो, साडे तुसी उत्थे मैसेज कर सकते हो या तुसी सानू फोन कर सकते हो या जिस तरह भी तुहानू मुनासिब लगे तुसी साडे नाल राबता कर सकते हो। इहदे अलावा साडे को बहुत सारे ऐसे एजुकेशन दे हवाले नाल सवालात ने जिहड़े असी मैडम ज़ीबा हाशमी कोलों या किसी होर जिहड़ा माहिर तालीम है उहदे कोल करांगे और जदों तक असी दुबारा नहीं आंदे उदों तक असी तुहाडे सवालों के जिहड़े मुंतजर हाँ। नाज़रीन, तुसी ज़ीबा हाशमी की गलबात सुनी, साडे सवालात सुने। असी आखते हाँ साढ़े बच्चे जाहल ने, साड़ी पूरी दुनिया च इज्जत नहीं है। एक पास साडा वज़ीर आज़म आखदा सी कि मैं इस मुल्क दे विच ऐसियां तब्दीलियां लियावांगा कि इस मुल्क दे विच जो डॉक्टर, इंजीनियर और बाकी जो लोग ने उन्हां दी खिदमत हासिल करने वास्ते लोग जो ने बाहर के मुल्क जो एप्लीकेशन देन करनगे और बाहर के लोग इत्थे आके काम करया करनगे। साडे अपने लोग जो ने इत्थों नौकरियों तो कढे जा रहे हैं, बाहर दे ने जाके की करना है। दूजी गल, जिस तरह मैडम ज़ीबा हाशमी ने सिर्फ दो वड्डे ज़िलों की गल की, एक जेलम की और एक फैसलाबाद की, और मजमूई तौर पर सारे पंजाब की, उन्होंने दसिया बई जिहड़ियां 19 to 20% जिहड़ियां सीटां ने वो ही खाली ने, 50% तो ज़्यादा जिहड़े मतलब सबजैक्ट स्पैशलिस्ट ने, जिहड़े किसी खास मजमून नूं पढ़ाने दे माहिर ने, माहिरीन दीआं सीटां खाली ने, उहदे बाद हैडमास्टर दीआं सीटां खाली ने, उहदे बाद मतलब जिहड़े अमूनी आम तौर पर आम तलीम पढ़ाने वाले बाल नूं वो खाली ने। फिर जिहड़ा सब तो वड्डा रौला है वह ये वे बई जिहड़ी मुढ़ली तलीम है, यानी 5वीं तक की और फिर उहदे बाद 8वीं तक की जिहड़ी तलीम है, उहदे विच स्कूलों के जो टीचर्स ने उन्होंने जिहड़ियां मतलब सीटा ने वो खाली ने, पढ़ाने वाला ही कोई नहीं है। अच्छा, एक पास मुरादरा साख्या पे असं 3 times स्कूल लाया करांगे। मैं जिवें अगे गल की बी ये तो उही गल हो गई भी असी जरा ना, क्योंकि खाने वाले बहुते हो गए ने तो तंदूरिया वधाती ने ताकि छेती रोटियां पक सकन, लेकिन रोटियां पकाने वाली एक भी नहीं गई। सोन अगर फर्ज करो अगर 30 तंदूरिया लाती तो लाने वाला एक ही है तो एक तंदूरी तो ही लाएगा ना, बाकी 29 तंदूरिया के सिर्फ बालन ही बलेगा। बालन बलन तंदूरिया तो तपदिया रहन गिया पर उत्थे जिहड़े खाण वाले ने भुखे ही रहणगे। मेरी मुराद ये वे कि स्कूल तो तुसी बना दोगे और जिहड़े तुहाडे बजट के अखराजात ने वह तो वध जाणगे और जिहड़े तुहाडे अफसरान ने वह तो अपने TADA बनाते रहणगे, लेकिन जो तुहाडे कोई टीचर ही नहीं जिन्हें बना पढ़ाना है, जिन्हें बाल के दिमाग च कुछ पाना, जिन्होंने उन्होंने उनकी रूहानी तालीम देनी है, जिन्होंने रूह में समझाना, जिन्होंने तलीम देनी है, वो ही कोई नहीं कहेगा, यानी रोटियां पकाने वाला ही कोई नहीं कहेगा, तो रोटी किसी के अंदर किस तरह जाएगी? जहालत की भुख जी वही जाएगी और जहालत जी है वह दुनिया की सब तो खतरनाक बीमारी है, क्योंकि ये तो बाकी सारिया बीमारियां जन्म लेंदियां ने। ज़ीबा हाशमी बिल्कुल ठीक आख्या बी जो तुम 14वें ग्रेड के जो टीचर है उन्होंने 12,000-15,000 रुपया तनखा दोगे तो उन्होंने तो यही फिक्र रहेगी ना भी घर जाके मैं होर कि काम करा कि भी मैं अपने बालों को रोटी खवा सकता। जो तक ताड़ा उस्ताद सैटिस्फाइड नहीं है, जो प्रोफेसर और टीचर जो ने सड़कों पर रुलते पे ने, उन्नी देर तक ब्यूरोक्रेट्स किस तरह अच्छे हो सकते हैं, उन्नी देर तक सियासतदान किस तरह अच्छे हो सकते हैं, उन्नी देर तक ताजर किस तरह अच्छे हो सकते हैं, उस तरह उन्नी देर तक इकोनमी किस तरह अच्छी हो सकती है, उन्नी देर तक डॉक्टर किस तरह अच्छे हो सकते हैं, इंजीनियर किस तरह काबिल हो सकते हैं, यह सोचने का मुकाम है। अज की गल इतने मुकाने रब रखा।